आज यादें ताजा हो गई। ये बारिश जब भी होती है ना, तुम्हारी यादों से भीगा ही जाती है। याद है किससे हमारे कितने खूबसूरत थे? कोई भी सुनता तो कहता तुम दोनों की जोड़ी बड़ी प्यारी है, किसी की नजर ना लगे। तुम्हारी शरारतों और मेरी नादानियों से पूरी शाम कट जाया करती थी, पर जब घर जाने का वक्त आता तो कैसे तुम उदास होकर बच्चों सा मुंह बनाया करती थी। बारिश की बूंदों से खेलती तुम कितनी खूबसूरत लगती थी, कैसे बताऊं? मेरी तो आंखें तुमसे हटती ही नहीं थी। और इतनी बदमाश तुम कि जैसे पता चलता तुम्हें कि मैं तुम में कहीं गुम हो गया हूं, तो बारिश की बूंदों की छींटे मारकर तुम मुझे परेशान किया करती थी। याद है तुम्हें वो छतरी वाला किस्सा? हम दोनों के पास छतरी हुआ करती थी, पर हम दोनों ऐसे अनजान बना करते थे कि हम तो छतरी घर पर ही भूल आए, हम दोनों के पास छतरी है ही नहीं। बारिश में भीगे हम दोनों ठंड से कांप रहे होते, और जब मैं कहता तुमसे कि बाल सुखा लो अपने रुमाल से पोंछकर, तो तुम्हारा जवाब कि पागल ठंड तुम्हें लग जाएगी, कमजोर तुम हो मैं नहीं। तो अब इधर आओ, तुम्हारे बाल सुखाने दो। तुम जल्दी मेरा ख्याल रखने का और मेरे करीब आने का एक भी मौका नहीं छोड़ती थी, वो भी क्या पल थे ना। चलते चलते सुनसान रास्ते में कोई लड़की दिख जाती और मैं नजरें उठाकर भी उसे देख लेता, तो कैसे तुम मेरे कान खींचकर मुझे डांटा करती थी। और तुम्हें शांत करवाने को मैं भी तुम्हें अपने गले लगाकर प्यार से मनाया करता था, पर अब ना ये पल है और ना तुम्हें अपने बाहों में भरना चाहता था, पर अब ना वो पल वापस आने वाले हैं और ना तुमने अपनी आखिरी सांस मैं यही कहा था ना कि चाहे कुछ भी हो जाए आकाश, तुम्हें जीना है मेरे लिए, तो देखो जी रहा हूं मैं। पर अक्सर तुम्हारी कमी कुछ यूं महसूस होती है कि ना चाहते हुए भी आंखें भर आती है, और सच बताओ तो मैं खुश नहीं हूं। पता है क्या, आजकल तुम्हारी गोद नहीं मिलती सोने को, तो तुम्हारी यादों के तकिए तले सो जाया करता हूं, वो भी सिर्फ इसलिए कि हकीकत में ना सही कम से कम ख्वाबों में मिलेंगे तुमसे। और सोने से पहले एक ही दुआ होती है मेरी कि आज सोने के बाद और आंखें ना खुले कभी। सच्ची बताऊं तो तुम्हारे साथ बिताए उन चंद लम्हों में मैंने अपनी पूरी जिंदगी जी ली, अब तुम्हारे बिना जीने का कोई मतलब नहीं।